आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। और इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार एसएससी टाइपिंग डेट और टाइपिंग स्पीड और टाइपिंग एक्यूरेसी के बारे में। सो पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, जो बिहार एसएससी के सचिव के द्वारा बताया गया है। क्या बताया गया है देखिए, कोरोना के कारण, आप जैसे स्क्रीन पर देख रहे होंगे, कोरोना के कारण बीएसएससी का टाइपिंग टेस्ट अगले महीने होगा। ठीक है, 21 के द्वारा बताया गया है, बिहार एसएससी के द्वारा एक न्यूज़पेपर को बताया गया है। जागरण संवाददाता पटना, देखिए कोरोना संक्रमण का प्रभाव का असर अब नियुक्ति प्रक्रिया पर पड़ने लगा है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी इसी महीने टाइपिंग टेस्ट लेने की तैयारी कर रहा था। अच्छा जी, आयोग के एक सदस्य परीक्षा प्रशाखा के उप सचिव सहित करीब आधा दर्जन कर्मचारी अधिकारी के संक्रमित होने के बाद टाइपिंग टेस्ट अगले महीने तक के लिए टाल दिया गया है, यानी मई तक के लिए टाल दिया गया। ठीक है, उसके अलावा देखिए, आयोग के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बताया कि टाइपिंग टेस्ट पहले अप्रैल में ही संभावित थी। ठीक है, पहले अप्रैल में ही संभावित, लेकिन कोरोना बढ़ने के कारण अब टेस्ट मई में होने की संभावना है। ठीक है, टेस्ट के लिए पाटलिपुत्र स्थित टीसीएस को परीक्षा केंद्र बनाने की संभावना है। मैंने आपको संभावना पहले ही व्यक्त किया था इसके। जल्द ही आयोग की ओर से निर्णय लिया जाएगा। 12,140 पदों पर चल रही नियुक्ति प्रक्रिया बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से 12,140 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। इसके लिए आयोग की ओर से शारीरिक जांच परीक्षा टाइपिंग टेस्ट लिया जाना है। आयोग की ओर से कुल 32 प्रकार के 32 प्रकार की नियुक्ति की प्रक्रिया चल रही है। इसमें पर्यावरण एवं जलवायु विभाग में वनरक्षी पद पर नियुक्ति के लिए शारीरिक परीक्षा के लेने के लिए विभाग 34 से 65 अभ्यर्थियों को सूची भेजी जा चुकी है। पुलिस विभाग के विभिन्न पदों पर नियुक्ति के लिए 14 से 30 अभ्यर्थियों की सूची पहले ही दी जा चुकी है। लगभग 1000 पदों पर शारीरिक जांच परीक्षा आयोजित होनी है, जबकि राजस्व कर्मचारी के 4000 पदों पर टाइपिंग टेस्ट नहीं होने हैं। देखिए एक बात और यहाँ पे है, मैं आपको अभी बता रहा हूँ, पहले ही इसको बता दूं। देखिए उसके बाद से मेधा सूची कब जारी किया जाएगा? मेधा सूची फाइनल रिजल्ट के समय ही जारी किया जाएगा। जो लोग मेधा सूची की मांग करे तो उन्होंने क्लियर कर दिया जब फाइनल रिजल्ट के समय जारी किया जाए। सचिव ने बताया कि टाइपिंग स्पीड भी निर्धारित है। हिंदी के लिए 30 शब्द तो अंग्रेजी के लिए 40 शब्द प्रति मिनट और 10% गलती माफ किया जाएगा। उन्होंने बताया कि मेधा सूची फाइनल रिजल्ट के समय ही जारी की जाएगी। परिणाम जून जुलाई में जारी होने की संभावना है। अब देखिए क्या है यहाँ पर, पहली बात की तो उन्होंने राजस्व कर्मचारी के 4000 पदों पर टाइपिंग टेस्ट नहीं होने। देखिए उनकी मंशा क्या है, यानी पंचायत सचिव में उन्होंने अपनी मंशा अभी तक व्यक्त नहीं किया जो उनको क्या करना है, या फिर उन्होंने कोई डिसीजन नहीं लिया पंचायत सचिव में उनको टाइपिंग लेना है या नहीं लेना है, कुछ भी क्लियर नहीं किया है, क्योंकि वो भी अभी सस्पेंशन में है। दूसरी बात कि उन्होंने देखिए टाइपिंग का 30 शब्द हिंदी में और इंग्लिश में 40 शब्द प्रति मिनट इंग्लिश में बोल रहे हैं और 10% गलती माफ करने के लिए बोल रहे हैं। लेकिन एक बात मुझे नहीं समझ में आ रही कि इसके पहले जो न्यूज वायरल हुआ था वो क्या न्यूज से वो भी न्यूज पेपर के थ्रू वायरल हुआ था, और आज जो हो रहा है वो भी न्यूज पेपर के थ्रू हो रहा है। तो बिहार एसएससी अगर न्यूज पेपर को बता सकता है तो अपने वेबसाइट पर नोटिस क्यों नहीं डाल सकता एक, जे भैया हम हिंदी के लिए 30 लेंगे और इंग्लिश के लिए 40 लेंगे और 10% मतलब 90% एक्यूरेसी लेंगे। ठीक है, इतना पहले डाल तो दे बीएसएससी इतनी तो हिम्मत करे कम से कम कि अपने वेबसाइट पे इस चीज को डाल दे, तब बीएसएससी बच्चों का कमाल देखे। बीएसएससी बस चुपके से जा रही है न्यूज़पेपर को बुलाकर और अपनी काम कर, मतलब ये तो हो गया पीठ पीछे बोल देना और मुंह पर सामने आने में डर लग रहा है। मतलब क्या है, बीएसएससी इतनी तो हिम्मत जुटा दे जब बीएसएससी 40 की स्पीड
स्पीड मांग ले, उसके बाद से दिखाते हैं हम क्या होते हैं बच्चे, ठीक है ना। बीएसएससी ऐसे पेपर के थ्रू कुछ भी बोल देगा। 2 बार, ये दूसरी बार हो गई। बीएसएससी की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि बच्चों के सामने वो बता दे, एक नोटिस डालकर बता दे ये भैया हमने टेंडर फाइनल कर लिया है और उसमें हिंदी की स्पीड, इंग्लिश की स्पीड 40 होगी और हिंदी की स्पीड 30 होगी। ऐसा बता तो दे पहले। देखिए ऐसा कतई हम नहीं होने देंगे। टाइपिंग स्पीड हिंदी की 40, हिंदी की 30 और इंग्लिश की 40 कभी भी संभव होने नहीं किया। दूसरी बात यहाँ पे ये कि पंचायत सचिव का कोई भी मेंशन नहीं है कि पंचायत सचिव में टाइपिंग होगा नहीं होगा, कुछ भी मेंशन नहीं है। समझ जाइए ये बात को। तो पंचायत सचिव कहीं ना कहीं बीएसएससी की मंशा कहीं ना कहीं इस पर डगमगा रही है। बीएसएससी क्या सोच रहा है क्या नहीं, और बीएसएससी जब तक क्लियर नहीं कर रहा हो तो पता नहीं चलेगा। लेकिन मैं आपको आपके थ्रू अगर आप पहुंचा सके हमारे चैनल को, हमारे वीडियो को, तो बीएसएससी तक पहुंचा दीजिए। मैं बीएसएससी को चेतावनी देता हूं, अगर इस तरह की कोई अपनी मन की मिठाई खा रहे हैं तो ये मिठाई खाना भूल जाइए, बिल्कुल भूल जाइए। नहीं पंचायत सचिव में टाइपिंग होगी, नहीं इंग्लिश में 40 स्पीड होगी, नहीं हिंदी में 30 स्पीड होगी, समझे। क्योंकि ना ही आपने नोटिफिकेशन में कुछ भी ऐसा चीज जो नोटिफिकेशन में लिखी है अगर उससे थोड़ा सा भी इधर उधर करते हैं तो आपको एक बहुत भारी प्रोटेस्ट से गुजरना पड़ेगा। बीएसएससी को अगर आप पहुंचा सकते हैं हमारे वीडियो तो प्लीज वीडियो को पहुंचाइए और सारे बच्चों को शेयर कीजिए ताकि सारे बच्चे देखिए। अब दूसरी बात, जैसे ही न्यूज़पेपर में आया ये बातें पूरी क्लियर हो गई कि बीएसएससी मन बना चुका है कि इंग्लिश में टाइपिंग 40 लूंगा और हिंदी में टाइपिंग 30 लूंगा। ये बीएसएससी पूरी तरह से मन बना चुका है। इससे पूरी तरह बीएसएससी की मनसा क्लियर हो गई है। भले ही बिहार एसएससी के नोटिस नहीं आया है कोई बात नहीं, लेकिन बिहार एसएससी के सचिव ओम प्रकाश पाल ने बता दिए हैं कि हिंदी में टाइपिंग 30 होगी और इंग्लिश में 40 होगी और राजस्व कर्मचारी में टाइपिंग नहीं होगी। लेकिन उन्होंने जहां राजस्व कर्मचारी बोला वहां उन्होंने पंचायत सचिव नहीं बोला। जब पंचायत सचिव में भी टाइपिंग नहीं होगी, क्यों नहीं बोला? आखिर बिहार एसएससी की मंशा क्या है, सचिव साहब की मंशा क्या है? अगर आप मेरी वीडियो को सचिव साहब तक पहुंचा सकते हैं, जितने बच्चों तक पहुंचा सकते हैं पहुंचाइए, क्योंकि अब यह समय अब रुकने का नहीं रह गया है। क्योंकि बिहार एसएससी अंदर से अंदर पूरी तरह से षड्यंत्र रचकर अपनी मन को मतलब मना लिया है और हर तरह से और डिसाइड कर लिया है कि हाँ भैया हमें इतनी ही स्पीड लेनी है। देखिए कितनी निडरता से यहाँ पर बताई गई है। मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए सचिव ने बताया कि टाइपिंग स्पीड भी निर्धारित है। देखिए यहाँ पर टाइपिंग स्पीड भी निर्धारित है। भाषा देखिए, टाइपिंग स्पीड भी निर्धारित है, टाइपिंग स्पीड भी निर्धारित है। कैसी भाषा उन्होंने प्रयोग किया है? हिंदी के लिए 30 शब्द तो अंग्रेजी के लिए 40 शब्द और 10% गलती माफ किया जाएगा। भैया उन्होंने निर्धारित है, यानी पहले से उन्होंने मन बना चुके हैं और इन मन को तोड़ने के लिए हमें सबसे पहले एकजुट होना पड़ेगा। और मैं आपसे फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अगर हमारे वीडियो को जितने बच्चे तक पहुंचा सकते हैं उनको पहुंचाइए। जिस ग्रुप में है उस ग्रुप में पहुंचाइए, क्योंकि अब रुकने का समय नहीं रह गया है। बिहार एसएससी और आगे बढ़ता जा रहा है। हम वेट कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं। और बिहार एसएससी क्या मन इसलिए नोटिस नहीं निकाल रहा है, एक ही जाने नोटिस ने वो अचानक से टाइपिंग के डेट निकालेंगे और बोलेंगे इतना स्पीड लेंगे, बस हो गया। उसके बाद सभी बच्चे टाइपिंग में भिड़ जाएंगे और कोई भी नहीं बचेगा प्रोटेस्ट करने के लिए, कोई भी नहीं बचेगा कोर्ट केस करने के लिए, कोई भी बच्चा नहीं बचेगा। क्योंकि जब आपने नोटिफिकेशन में नहीं डाला तो 40 का स्पीड कैसे ले सकते हैं, 30 का स्पीड कैसे ले सकते हैं? आपका क्या हक है? आपने बस बोला है कि टाइपिंग ली जाएगी। क्या ली जाएगी, कैसे ली जाएगी? जब आपने बताया नहीं तो फिर आप कैसे ले सकते हैं? नहीं तो उचित टाइम दिया जाए बच्चों को, जहां बच्चे उतने दिन में टाइपिंग कर लें। ऐसा हो सकता है अगर आपको 40 से लेना है, 30 से लेना है तो फिर बच्चों को उचित टाइम दिया जाए, फिर उसके बाद से टाइपिंग हो और टाइपिंग का डेट फिक्स हो जाए। इतने दिन बच्चों को टाइपिंग के लिए दिया जाएगा, फिर उसके बाद से ऐसी चीजें होगी। लेकिन ये चीजें कौन करेगा? तो ये चीजें कोर्ट करेगी। कोर्ट अगर ऐसा फैसला देती है जब बच्चों को उचित टाइम दिया जाए तब हम उस चीज को स्वीकार करेंगे, क्योंकि न्यायालय का फैसला सर्वमान्य होगा, सबके लिए मान्य होगा। लेकिन बीएसएससी के फैसला अपनी मनमानी फैसला किसी के लिए भी मनमान्य नहीं होगा। और
हम बिल्कुल भी उस चीज के लिए स्वीकार्य नहीं है, ठीक है ना जी, स्वीकार बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इसलिए अगर आप इस वीडियो से सहमत हैं और आपको लगता है कि आपके साथ बीएसएससी अन्याय कर रही है, तो बच्चों के साथ प्लीज सारे बच्चों के साथ शेयर कीजिए वीडियो को, जितने बच्चों के साथ पहुंचा सकते हैं, जितने ग्रुपों में पहुंचा सकते हैं, आप फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जहां जहां आप सोशल साइट पे हैं, सभी जगह वीडियो को वायरल कीजिए, ताकि ये वीडियो बिहार एसएससी के पास पहुंच जाए और बिहार एसएससी के मनसा डगमगाए। हाँ, बिहार एसएससी शायद इस बात को भूल जाए जब बच्चों ने भी मूड बना लिया है और फिर बिहार एसएससी बच्चों के साथ अन्याय करना भूल जाए, ठीक है। तो आशा करता हूं कि शायद आप इस वीडियो को शेयर करेंगे और मैक्सिमम बच्चों के पास पहुंचाएंगे, और जिससे चलते हम आगे की रणनीति तय करेंगे। और सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, सभी लोग वीडियो को कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम चैनल का लिंक दिए हैं, वहां से जुड़िए, क्योंकि अब नहीं बचा वक्त, अब उठो और आगे बढ़ो, क्योंकि बिहार एसएससी अब नहीं रुकने वाला है, अब अपनी मंशा बना चुकी है। तो इसलिए बिहार एसएससी की मंशा को तोड़ने के लिए हमें अब आगे चलना पड़ेगा। कब तक रुकोगे? अब रुकने का समय बिल्कुल भी नहीं है। तो बिल्कुल आप जितना हो सके जितना शेयर कीजिए, ताकि बिहार एसएससी के पास पहुंच जाए वीडियो और बिहार एसएससी अपने फैसले पर विचार करे। और नहीं विचार करता है तो हमारे प्रोटेस्ट, हमारे कोर्ट केस का सामना बिहार एसएससी को करना पड़ेगा। सो चलिए, आज के वीडियो में इतना ही, लेकिन मैंने जो बोला उतने मुझे उम्मीद है कि सारे बच्चों के साथ आप वीडियो को शेयर करेंगे, ताकि सभी बच्चे इस वीडियो का लाभ लेकर और हम सब एक साथ जुड़कर और फिर हम बिहार एसएससी को बताएंगे कि हम बच्चे क्या होते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबा दीजिए। सो फ्रेंड्स, thank you for watching. All the best of luck.